देखो, अगर एक बहुत मोटे इंसान के ऊपर गन चलाई जाती है तो गोली सबसे पहले उसके शरीर में मौजूद चर्बी से होकर गुजरती है। इतनी ज्यादा चर्बी होने के कारण गोली अंगों को नुकसान नहीं पहुंचा पाती। अब आप सोचेंगे, अगर हेडफोन पहने किसी इंसान के ऊपर गोली चलाई जाए तो क्या वो बच पाएगा? बताता हूँ वो देखने से पहले। अगर गणेश जी और स्पाइडरमैन का मुकाबला कराया जाए तो कौन जीतेगा? जिसको लगता है गणेश जी जीतेंगे वो इस वीडियो को लाइक करके कमेंट में रेड हार्ट भेजें, और जिसको लगता है स्पाइडरमैन जीतेगा वो चैनल को सब्सक्राइब करके ब्लैक हार्ट भेजें। देखो, गोली सबसे पहले हेडफोन में लगे मेटल से टकरा जाएगी, जिससे वो फिसलकर अपना रास्ता बदल लेगी।